तो दोस्तों, आज मैं आपको कुछ खास दिखाने जा रहा हूँ। यहाँ इस्टोनिया में, जैसा कि आपको पता है कि यहाँ सभी लोग, अधिकतर लोग आर्टिस्ट ही होते हैं, और डिफरेंट टाइप्स की आर्ट यहाँ पर आपको देखने को मिलती है हर जगह पे। तो आज एक और आपको बहुत ही सुंदर, बेहतरीन और बहुत ही कलात्मक जगह दिखाने जा रहा हूँ, जहाँ पर उनका वर्कशॉप भी है और बहुत सारी चीज़ें वो खुद बनाते हैं और उसमें कलाकृति उभारते हैं। तो चलो आज देखते हैं उनका ये स्टूडियो और उनका वर्कशॉप। Can I ask some questions? Yes. So, is this a workshop? Actually, we are both artists. We work here. She's our friend too. And the manufacturing plant is here, or these all items are manufacturing in any village or a different place? No, here. Okay. Eight artists and everything is made here. Oh. Yes. And this machine, this for किल्न एंड वी पुट हियर ये देखिए, इसमें कच्ची मिट्टी से बनाते हैं, उसके बाद इसमें पकाते हैं, इसमें हीटिंग दे करके और इसको ढक करके, इससे चीज़ें एकदम पक जाती हैं। उसके बाद में उसमें आकृति उभारना, जैसे कच्ची मिट्टी जब होती है उसमें आकृति जो भी उभारना होता है, उसमें उभारने के बाद में फिर इसको बंद कर देते हैं। ये इसके अंदर, ये भट्टी है, तो इस भट्टी के अंदर सारे पक जाते हैं। वो सिस्टम नहीं है कि वो आपको आग जला करके उसमें रखना हो और उसमें पकाना हो, ये ऐसी यहाँ पर भट्टियाँ होती हैं। और ये देखिए, बहुत ही सिस्टमेटिक भट्टी है, और इस भट्टी में जो भी ये बनाते हैं उसके बाद इसमें रख देते हैं,
और फिर इसको बंद करके इसको पका लेते हैं, और उसके बाद में फिर ये टेबल पे आता है, और टेबल पे फिर जो है तो देखो ये अभी कच्चा है, ये जो है भी कच्चा आइटम है, और इसमें ये आकृति उभार रहे हैं। तो देखिए आकृति उभारने के लिए, या तो देखिए आकृति उभारने के लिए कैसे काम करते हैं, बहुत हल्का काम करना पड़ता है, बहुत बारीक काम करना होता है, और एक एक पॉट्स में बहुत टाइम लगता है। इट टेक्स टू मच टाइम, यू आर मेकिंग डिजाइन, सो इट टेक्स हाउ मच टाइम इट टेक्स? I think it's two three hours, but like plaster form for this like clay, then I draw and then I put the kiln and then we glaze it, like you can see the glaze and put again back. But I think it's 2 and 3 hours is one. Okay, so 8 artists are they here, and so they are working in the daytime or like right now you are 3? Yes, we are like who can come then is work here. Sometimes we are 2 or 3 or 4 persons. Yeah, here. We can work also this there's other room. Yeah, downstairs. And Estonia is ceramic is quite popular, and then not like we giving classes and I think. People like to doing yourself something at home, but not better than buy some Chinese. And what clay are you using this? This is a high temperature clay. Clay. This clay is coming from Germany. Germany. Because in Estonia it's not. So this is the natural clay. This is the original. This clay is coming from Germany. And like in Estonia is not this high temperature clay, we are like low temperature, like this like red clay and this. And you told that in day like a full day you can make only 4 or 5. Yes, because With firing and with coloring design everything, or just only for all together. Yeah, all together. So 4 or 5 pieces. Firing you can... is take longer time. Oh. Firing is extra time. If I do it, then I try this. 2 days dry and then. So it's very long process. Like one day only you can make from the clay. Yeah. Maybe 2 weeks you can take. Oh my god. No, not so much. 1 week. Yeah. If you make more. Oh yeah. More. Like I think. Like no, what he do is like this kind of. Oh. Because he draw every picture is different. Picture is different. So it will be same like this one. Not same picture. Yeah. Because made like thousand cups. But the material is the same. Yeah, same. It's stone where it's very high temperature, and all these graphics he just draw, imagination, and the glazing is a hard process because you can't see first this what is coming out. That's why. Okay. This kind of you just put glaze like. And there is one more workshop inside. Yeah. Can I see? Yeah, there is there is not people, but there is our stuff. Okay, तो देखिए ये भी वर्कशॉप है और यहाँ डिफरेंट कलर्स हैं और यहाँ भी ये भट्टी देख रहे हैं आप, तो ये भट्टी में यहाँ भी पकाते हैं। If you don't mind, can I ask that after finishing, what will be the price? How much price will you decide to sell this? This medium price is €40-45. €45. So देखिए दोस्तों ये इतनी मेहनत से बनता है, जिसको बनने में 1 week का टाइम लगता है, 1 दिन में केवल 4 से 5 पीसेस रेडी होते हैं, लेकिन उसके बाद में एक लॉन्ग प्रोसेस होता है, केवल 1 दिन में 4 से 5 पीसेस ये ऐसे बना सकते हैं क्ले में से, लेकिन उसके बाद उसको इसमें डिफरेंट कई बार भट्टी में डालना होता है, कई बार निकालना होता है, और उसके बाद कलरिंग करनी पड़ती है, तो टोटल प्रोसेस 1 to 2 week, 1 से 2 week का समय लगता है। तो आप सोचिए कि अगर एक पर्सन एक व्यक्ति ऐसे 5 बनाता है तो 1 week 7 days में 5 पीस रेडी होते हैं, और एक पीस को ये बेचेंगे कितने में? €45। तो ये समझ लीजिए इनकी आर्ट है, और इनकी आर्ट का ये है मेहनताना, कि मतलब ये मिट्टी में से ये जो है सोना पैदा करते हैं,
मिट्टी को सोना बनाते हैं अपनी आर्ट से. यू आर मेकिंग ए गोल्ड बाई योर आर्ट. सो आई एम टेलिंग इन माई लैंग्वेज, इन इंडियन हिंदी लैंग्वेज. सो आई एम टेलिंग दैट यू आर प्रोड्यूसिंग गोल्ड. लाइक बिफोर दिस इज लाइक क्ले, द सिंपल क्ले, बट यू आर मेकिंग गोल्ड फ्रॉम द क्ले बिकॉज देयर इज योर आर्ट. सो थ्रू द आर्ट यू आर मेकिंग गोल्ड. सो दिस आई एम एक्सप्लेनिंग. तो देखा दोस्तों, ये जो है एक प्रकार से ये सोना बन जाता है, क्योंकि ये देखो है तो मिट्टी, केवल क्ले है, लेकिन क्ले को इन्होंने इतने अच्छे ढंग से आकार दिया है. अभी तो ये बहुत ही एकदम पहले चरण में है, अभी इसमें कुछ भी काम नहीं हुआ है. जो काम हुआ है वो आपको मैंने अभी दिखाया, फिर से दिखा देता हूँ कि जो कि ये उसमें काम किए हुए, देखो ये सारा काम किया हुआ है. ये देखिए इसमें कितना महीन काम किया हुआ है. और ये देखिए, ये अब ये एक एक जो है 45 यूरो. तो सबका एक ही प्राइस तो नहीं है, पर कोई 45 होगा, कोई 40 होगा, कोई 50 होगा. एंड लाइक इफ आई आस्क अबाउट दिस, तो इसका सो हाउ मच इट विल बी प्राइस, जस्ट आई एम जस्ट वांट टू नो. दिस वन मींस लाइक आई थिंक 200. ओके, थैंक यू. सो दिस वन मींस लाइक 400. तो देखिए ये जो इन्होंने बनाया है ये, तो ये प्लेट जो है बड़ी प्लेट, इसका प्राइस है 400 यूरोज. और ये जो प्लेट्स है इसका 300 200 300 400. तो आप और भी चीज़ें जो है कि 1000 की भी है, 2000 की भी हो सकती है. तो इनकी जो आर्ट है, अब ये जो आर्ट है ये मोर देन 10,000 से कम नहीं होगा ये, क्योंकि जैसे ये आर्ट बना रहे हैं और जैसे ये प्राइसेस उसके फिक्स कर रहे हैं, उससे देख करके तो पूरी तरीके से मालूम पड़ रहा है कि बहुत महंगी महंगी चीज़ें हैं. और ये लोग जो है तो मिट्टी में से सोना बना रहे हैं. सो बहुत ही बढ़िया जगह है और इनकी आर्ट को सलाम है. और ये देखो सारे आर्टिस्ट हैं, और आर्टिस्ट अपने बैठ करके और उसके बाद में अपने आर्ट का बेहतरीन जो है तो एक नजराना पेश करते हैं हम आप सबके लिए. हम आप तो केवल पैसे अदा कर देते हैं और पैसे अदा करके अपने ड्राइंग रूम की शोभा बढ़ा लेते हैं, लेकिन हमें नहीं पता होता है कि जो हमने थोड़े से पैसे खर्च किए हैं और चीज़ लेकर के घर में अपने सजा दिए हैं, तो उसके पीछे कितनी मेहनत है, कितना काम होता है, कितनी मेहनत से ये लोग तराशते हैं, उसको बनाते हैं, उसमें कलरिंग करते हैं, उसको डिजाइन करते हैं. Yeah, so very very thanks. I would like to say thanks you, and because you explained so many information you provided me, and for my channel. If you like, I can give my channel's name. Yes. So you can see your video. I will edit this and I upload tomorrow. In the morning. Okay. Yeah. How long you stay in Estonia? Excuse me. You living in Estonia? Yeah, I am living here. Okay. Yes. You yes. working here? Yes, I am working here. Yeah. Long time. I am here from 10 years. 10 years, sorry. Yeah. But unfortunately, I could not learn Estonian. Because I was busy, just and there was no connection with the local people. I am working in souvenir. Oh, yes, yes. So there are only foreigner coming. Oh. So all time English speaking. So, yes. But now I am going to start my journey village to village. Oh, really? In Estonia. So 3-4 months I will travel in Estonian village, and I will try to learn Estonian. Oh, really? Yeah. And today I made a new channel, and there I will start only videos in Estonian. So through this way I will learn Estonian, and I will try to speak, and I will try to my conversation with Estonian people. So new channel I am starting today, other one, but this is already from last 9 months. Yeah. So very very thanks to you, for you all, and you can write here. Yes.